गाइस, आप लोगों ने अक्सर कुछ पेशेंट्स के साथ देखा होगा कि जब वो खांसते हैं तो उनके बलगम के साथ या उनके कफ के साथ जो है कभी कभी ब्लड आने लगता है। तो गाइस, क्या आप लोग को पता है कि डॉक्टर्स इसे क्या बोलते हैं और मेडिकल लैंग्वेज में इसे क्या बोला जाता है? चलिए मैं आपको बताता हूँ। जब हम खांसते हैं तो हमारे बलगम के साथ जब ब्लड आने लगता है उसे हेमोप्टाइसिस कहते हैं और मेडिकल लैंग्वेज में भी उसे हेमोप्टाइसिस ही कहते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देगा और चैनल सब्सक्राइब